बहुत अच्छा, बहुत अच्छे बाबू, बहुत अच्छे हो आप ना। अरे मेरा बेटा ही है बहुत प्यारा। मम्मा खाना खाने के लिए कैसे पूछती है? खाना खाने के लिए मम्मा कैसे पूछती है? मम्मा रोटी नहीं खा रहा बेटा, खाना खा ले बेटा, कैसे कहती है? हाँ, खाना क्यों नहीं खा रहा बेटा, कैसे कहती है? हाँ, रोटी नहीं खा रहा बेटा, हाँ बेटा, हाँ ऐसे गिरा लाती